Hello, my dear students. This is Kulsum Abdul Mateen, and today we are going to start the first chapter of your alternative English book, The Vibhyor. The name of the chapter is The Verger. So let us know about the author of the chapter, The Verger. The author is William Somerset Maugham. William Somerset Maugham, he was born on 25th January 1874. He was one of the most popular British writers of the early 20th century. He authored several plays and novels and also short stories. His first novel is Lisa of Lambeth, which was published in 1897. He started his career as a physician, but then he did not continue as a physician and he started his full profession as a writer. His masterpiece of all the novels was Of Human Bondage. In this autobiographical novel, it revolves around the protagonist Philip Carey, who is an orphan and is brought up by his uncle. Maugham has several remarkable works like The Moon and Sixpence, which was published in 1919, then Cakes and Ellie, which was published in 1930, and Desert's Age, which was published in 1944. He has also some short stories to his credit. The Name of You Are, Orientations, which was published in 1899, Ascenden in 1928, The Book Bag, which was published in 1932, and The Mixture as Before. It is published in 1940. This great novelist, short story writer, and a popular British writer breathed his last in 16 December 1965. So let us start the chapter, The Verger. Before starting the chapter, I will show you the sequence of events that will be occurring in the story. अगर आप क्या करते हो कि sequence जानते हो, यहाँ पर बहुत सारे incidents होते हैं, एक के बाद एक होते जाते हैं, तो if you know the sequence of the events, तो आपका क्या होता है, learning में आपका easy होता है, या फिर it will be easy for your understanding purpose, okay? तो फर्स्ट हम देखेंगे ए वर्जर एट वर्क. ए वर्जर, वर्जर कौन है? द केयरटेकर ऑफ ए चर्च, वी कैन से. तो एक वर्जर हु इज बिजी इन हिज वर्क. सेकेंडली वी विल कम टू नो अबाउट द विकर. विकर है द प्रीस्ट ऑफ द चर्च. तो वो क्या होता है कि देयर इज ए न्यूली अपॉइंटेड विकर एंड ही जॉइन्स द चर्च न्यूली, एंड वी विल कम टू नो अबाउट द विकर. And then we will come to know about the interaction of the verger with the vicar. Jo vicar hai aur verger ka kuch interaction part hota hai, we will come to know in the story ki unka interaction exactly kya hota hai. During their interaction, we will come to know about the illiteracy of the verger, which is a turning point in the story. Ek turning point aata hai ki jab vicar and verger interaction karte hai, and the vicar comes to know about the illiteracy of the verger. And then comes the reflection of Albert Edward. Albert Edward कौन है? यहाँ पर वर्जर का नेम जो है वो Albert Edward है. तो उसका reflection क्या होता है? When the thing comes out that he is an illiterate person and he was serving as a verger in the church, तो उसका reaction, उसका reflection कैसा होता है? वो आता है. And then a decision of Albert Edward. ऐसा एक moment आ जाता है because of his illiteracy. उसको अपना जॉब छोड़ने का, या फिर उसको 3 months दिया जाता है कि उसको either he will have to learn how to read and write or he will have to quit his job. तो उसका decision क्या होता है वो हम देखेंगे story में. And then finally successful Albert and his love for his verger job. तो ये जो sequence है, this will be the sequence of the story and we will come to know about the all these things in details during the course of the story. So let's start the line-wise analysis of The Verger, which is written by Somerset Maugham. There had been a christening that afternoon at St. Peter's Nebbele Square, and Albert Edward Formon still wore his Verger's gown. So us din kya tha? St. Peter's Nebbele Square jo church hai, us church ka naam hai, us din usme kya tha? There was a christening. Christening ka aapka matlab kya hota hai? It is a name-giving ceremony. जहां पर क्या होता है कि बच्चों को क्रिश्चियनिटी में नेम दिया जाता है, तो ये काफी बड़ा करके किया जाता है. एंड व्हाट यू विल हैव टू सी कि आपका यहाँ पर जो क्या होता है,
नेम गिविंग सेरेमनी में चर्च में जाके ये सेरेमनी कंप्लीट किया जाता है, ठीक है। तो देयर हैड बीन ए नेम गिविंग सेरेमनी एट सेंट पीटर्स नेवली स्क्वायर चर्च एंड द वर्जर ही वॉज वेयरिंग हिज बेस्ट गाउन ही केप्ट हिज न्यू वन इट्स फोल्ड एज फुल एंड स्टिफ एज दो इट वेयर मेड नॉट ऑफ अल्पाका बट ऑफ पेरिनियल ब्रोंज फॉर फ्यूनरल्स एंड वेडिंग्स St. Peter's Nebbele Square was a church much favored by the fashionable for these ceremonies, and now he wore only his second best. So, ये जो church था Nebbele Square, यहाँ पर क्या था? That means it was very famous for weddings and other kinds of ceremonies like funerals and all. So, जब ये सब कुछ होता है तो क्या होता है कि आपका जो occasion होता है, कुछ भी occasion होने से आपका पर्टिकुलर एक स्पेशल ड्रेस होता है। तो वर्जर ने भी क्या किया था, उसने अपना जो बेस्ट ड्रेस है, जो बेस्ट गाउन है, वी कैन से इट इज हिज यूनिफॉर्म, जैसे कि डॉक्टर्स का यूनिफॉर्म होता है, स्टूडेंट्स का यूनिफॉर्म होता है, हर किसी का अपना अपना यूनिफॉर्म होता है। सो वर्जर का भी यूनिफॉर्म था, इट वॉज हिज गाउन एंड ही केप्ट हिज न्यू वन इट्स फोल्ड एज फुल एंड स्टिफ। स्टिफ मतलब आपका क्या होता है, इट इज रिजिड। ओके, नाउ यू सी रिजिड मतलब जो कभी भी चेंज नहीं हो सकता है। सो दिस थिंग इट वॉज कम्प्लीटली रिजिड एज इट वेर नॉट मेड ऑफ अल्पाका। अल्पाका क्या होता है आपका, इट इज ए काइंड ऑफ वूल। ओके, तो अगर आपका क्या होता है कि आपका ये वूल का बना होता है तो जनरली आपका क्या होता है, उसका फोल्ड इतना रिजिड नहीं हो सकता है, ठीक है। लेकिन जो अल्बर्ट एडवर्ड का था, इट वॉज कम्प्लीटली रिजिड एंड इट वॉज एज इफ इट सीम्ड कि ये पेरिनियल ब्रोंज का था। पेरिनियल ब्रोंज क्या होता है, ब्रोंज आपका मेटल आपको पता है। सो पेरिनियल जो होता है इट इज कम्प्लीटली लाइक आपका क्या होता है, इट इज परसिस्टेंट कि कभी भी ये चेंज नहीं होता है। तो उसका जो ड्रेस था इट वॉज सो रिजिड कि उसने इतना अच्छी तरह से रखा हुआ था कि इसका फोल्ड जो है इट सीम्ड कम्प्लीटली एज इफ इट वॉज मेड ऑफ पेरिनियल ब्रॉन्ज एंड ही केप्ट फॉर दिस फॉर फ्यूनरल्स एंड वेडिंग बिकॉज वो जो चर्च था इट वॉज फेमस फॉर ऑल दिस काइंड ऑफ ओकेजन्स एंड नाउ ही वोर ओनली ही सेकेंड बेस्ट। दैट मीन्स उसका जो बेस्ट गाउन था वो उसने रखा हुआ था एंड नाउ ही वॉज वेयरिंग ओनली हीज सेकेंड बेस्ट क्लोथ। ही वोर इट विथ कम्प्लीसेंस। कम्प्लीसेंस मतलब क्या होता है आपका, जो सेटिस्फेक्शन होता है, ठीक है। आपका कुछ ड्रेस होता है कि आप उसका पहन के आपको सेटिस्फेक्शन नहीं आता है, लेकिन वर्जर ने ये जो ड्रेस पहना हुआ था ही वॉज कम्प्लीटली सेटिस्फाइड विद दिस फॉर इट वॉज द डिग्निफाइड सिंबल ऑफ हिज ऑफिस एंड विदाउट इट when he took it off to go home he had the disconcerting sensation of being somewhat insufficiently clad। to uska kya hota hai ki usne jo dress pehna hua tha, kabhi kabhi aapka aisa feel hota hai jab school ka ya fir college ka jo uniform pehante ho to jab log dekhte hain to aapko pata chalta hai ki ye this boy is or this girl is from this school or this college। सो जब आपका ऐसा फीलिंग्स आता है तो आपको बहुत ज्यादा अच्छा फील होता है कि लोगों को पता चल रहा है। सो वर्जर जो है उसने जो अपना यूनिफॉर्म पहना हुआ था इट ही वोर इट एज अ डिग्निफाइड सिंबल ऑफ हिज ऑफिस। सो वो जब भी वो पहनता था आउट ऑफ फुल सेटिस्फेक्शन वो पहनता था एंड ही ऑलवेज फेल्ट दैट मीन्स ये बहुत अच्छा फील कराता है उसको। ही हैड द डिसकंसर्टिंग सेंसेशन ऑफ बींग समवट इनसेफिशियंटली क्लैड। और जब वो घर पे जाता था वो गाउन खोल के तो उससे हमेशा क्या फील होता है कि वो इनसफिशियंटली ही इज क्लोदेड इनसफिशियंटली। क्लैड का मतलब क्या होता है आपका, क्लोदेड जो होता है, ठीक है। तो क्लैड का मतलब आपका होता है कि व्हाट वी हैव कम टू नो इन द फर्स्ट पैराग्राफ। फर्स्ट पैराग्राफ में हमें मिलता है कि देयर वॉज ए क्राइसनिंग सेरेमनी एट सेंट पीटर्स नेवेली स्क्वायर एंड अल्बर्ट एडवर्ड फॉरमन हु इज द वर्जर ही वॉज वेयरिंग हिज सेकेंड बेस्ट गाउन ही हैड केप्ट हिज फर्स्ट बेस्ट गाउन फॉर द वेरियस ओकेजन्स एज वी हैव कम टू नो दैट सेंट पीटर्स नेवेली स्क्वायर चर्च वॉज फेमस फॉर वेरियस ओकेजन्स लाइक फ्यूनरल्स वेडिंग्स एंड सच काइंड ऑफ ओकेजन्स। सो उसने क्या क्या था, दैट डे इट वॉज अ क्राइसनिंग सेरेमनी ही वॉज जस्ट वेयरिंग हिज सेकेंड बेस्ट यूनिफॉर्म एंड देन
उसका जो यूनिफॉर्म है उसके बारे में, उसका जो राय है, व्हाट काइंड ऑफ इंटेंशंस डिड ही हैव अबाउट हिज यूनिफॉर्म, कि इट वाज अ डिग्निफाइड सिंबल ऑफ हिज ऑफिस. वो जब घर के लिए जाता है, ही यूज्ड टू टेक इट ऑफ एंड ही फेल्ट एज इफ ही वाज इनसफिशिएंटली क्लोथेड. दैट मींस उसको फुलफिल नहीं लगता है, इनसफिशिएंट फील होता है. एंड देन क्या करता है, ही यूज्ड टू कीप द थिंग्स, दैट मींस द यूनिफॉर्म्स, वेरी नाइसली. ही टुक पेंस विद इट, वो खुद से प्रेस करता है एंड ही आयरन्ड इट हिमसेल्फ ड्यूरिंग द 16 इयर्स. जैसे कि हमको पता चला कि 16 इयर्स में लोगों का कभी भी एक यूनिफॉर्म से नहीं होता है. सो उसका जितना भी यूनिफॉर्म्स होता है, व्हेन इट इज टर्न आउट, ही जस्ट यूज्ड टू कीप दिस थिंग्स इन अ नाइस वे, रैप्ड अप इन अ ब्राउन पेपर, और अपना रूम का जो वार्डरोब था उसका बॉटम ड्रायर में वो संभाल के रखता है. ठीक है, देन वी विल सी द सेकेंड पैराग्राफ. The verger busied himself quietly, replacing the painted wooden cover on the marble font, taking away a chair that had been brought for an infirm old lady, and waited for the vicar to have finished in the vestry so that he could tidy up in there and go home. So, हमें जैसे कि पता चला, the verger, he was a caretaker of the church. So he was just busied. He just busied himself in the work of the church. वो अपना काम पे पूरा completely busy था. And then he just replaced the chair, जो wooden chair वहाँ पर लाया गया था for the infirm old lady. He just removed it from there and waited for the vicar to have finished his work. Now who is this vicar? Vicar होता है आपका जो priest होते हैं, okay? जो आपका priest या फिर we can say the father of the church. तो ही वॉज वेटिंग फॉर द विकर टू कम्प्लीट हिज वर्क. विकर जो वो क्या कर रहे थे, अपना काम कुछ कर रहे थे, बिकॉज दैट वॉज अ क्राइसनिंग सेरेमनी. सो ही वॉज जस्ट डूइंग हिज वर्क एंड देन वेन ही वॉज वेटिंग टू कम्प्लीट हिज वर्क इन द वेस्ट्री. ओके, नाउ व्हाट इज दिस वेस्ट्री? वेस्ट्री आपका क्या होता है? वेस्ट्री इट इज एन वेयर ऑफिशियल रिकॉर्ड्स आर केप्ट. सो हमेशा अगर आपका स्कूल भी होता है तो स्कूल में क्या होता है, आपका एक सेपरेट आपका रूम होता है जहां पर क्या होता है, आपका जो भी ऑफिशियल रिकॉर्ड्स होता है वहां पर मेंटेन किया जाता है. तो चर्च में जो वेस्ट्री प्लेस होता है, इट इज अ प्लेस टू यूज विच इज यूज टू कीप ऑल द काइंड ऑफ रिकॉर्ड्स. ओके, सो दैट ही कुड टाइडी अप इन देयर एंड गो होम. तो वर्जर का क्या काम था? वर्जर का काम था कि ही शुड लुक आफ्टर द वर्क्स ऑफ द चर्च एंड ऑल द एक्टिविटीज ऑफ द चर्च. सो जब काम खत्म होता है तो ही यूज टू क्लीन अप एवरीथिंग एंड देन ही यूज टू गो होम. सो नाउ दिस वर्जर ही वॉज वेटिंग फॉर द विकर सो दैट ही वुड फिनिश हिज वर्क एंड देन ही कैन मूव टू हिज होम. प्रेजेंटली ही सो हिम वॉक अक्रॉस द चैंसल. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द चैंसल? तो चैंसल का मतलब आपका क्या होता है? ए प्लेस नियर द ऑल्टर. ओके, इट इज अ प्रेइंग प्लेस नियर द ऑल्टर. देन नेक्स्ट आपका क्या है? जेनुफ्लेक्ट. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द जेनुफ्लेक्ट? जेनुफ्लेक्ट क्या होता है? टू लोअर वन नी एज ए मार्क ऑफ रेस्पेक्ट. ओके, कभी प्रेइंग के लिए क्या करते हैं, वन नी आप लोअर करके प्रे करते हो. इट इज जस्ट टू शो ए काइंड ऑफ रेस्पेक्ट टू द गॉड फादर. ओके, so what did this vicar he do? Presently he saw him walk across the chancel, genuflect in front of the high altar and come down the aisle. Now what is the meaning of aisle? It is the narrow gap, we can say the narrow gap in the church. Narrow gap जो मैंने जैसे कि बोला था, जो आपका जैसे कि चर्च में क्या होता है, बहुत सारे चेयर्स टेबल्स वगैरह होते हैं, तो उसके बीच का जो गैप होता है, ठीक है, उसको आप बोलते हैं आइल. तो ही वॉज जस्ट वॉकिंग अक्रॉस द चैंसल, जेनुफ्लेक्ट, उसने वन नी बेंड करके एज ए मार्क ऑफ रेस्पेक्ट उसने प्रेयर किया इन फ्रंट ऑफ द हाई ऑल्टर एंड कम डाउन द आइल, बट ही स्टिल वोर हिज कैसक. नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस कैसक? इट इज ए close fitting, we can say a close fitting long garment. Okay, close fitting long garment generally jo fathers pehante hain. Okay, close fitting garment. Now see, jo church ka father pehante hain, so he was, that means his task was done, uska jo kaam tha it was completed, but still he was wearing his uniform. That means usne apna uniform abhi tak change nahi kiya tha. तो हम यहाँ पर सेकेंड पैराग्राफ में फिर से देखेंगे कि हमने यहाँ पर, हमें यहाँ पर क्या मिला.
दैट मीन्स अभी तक हमारे पास जो है ये पूरा कंप्लीटली द वर्जर का डिस्क्रिप्शन चल रहा है. द वर्जर उसने पहले अपना काम कंप्लीट किया एंड देन ही वॉज वेटिंग फॉर द विकर टू कंप्लीट हिज वर्क सो दैट ही कैन क्लीन अप द वेस्टी. वेस्टी जो आपका ऑफिशियल रूम वी कैन से टू कीप द रिकॉर्ड्स एंड ऑल सो दैट ही कुड टाइडी अप देयर एंड गो होम प्रेजेंटली. He saw him walk across the chancel, genuflect in front of the high altar and come down the aisle, but he still wore his cassock. वो अपना काम complete करके chancel के पास गया and then he just show a mark of respect to the Godfather and he just came down off the altar, but still he was wearing his garments. Okay, now you see the next line. What is He hanging about for. यहाँ पर देखो आपका जो है H जो है it is omitted. Okay. तो आप यहाँ पर काफी सारा ऐसा word आपको दिखेगा जहाँ पर क्या है आपका H जो है it is just silently pronounced. Okay. What is he hanging about for? तो just the verger he was thinking to himself कि vicar जो है वो आपको अपना काम उसको जल्दी जल्दी complete करना था but he was just waiting for something. The verger said to himself. डोंट यहाँ पर देखो आपका फिर से क्या है मैंने जैसे बोला था कि बहुत सारे जगह में आपको मिलेगा कि एच जो है वो कम्प्लीटली साइलेंट है सो यहाँ पर भी क्या है देखिए आपका एच जो है ये साइलेंट है. डोंट ही नो आई वॉन्ट माई टी. तो वर्जर को बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था बिकॉज द विकर वॉज टेकिंग मच ऑफ द टाइम एंड ही वॉन्टेड टू फिनिश हिज वर्क एंड गो टू हिज होम एंड टेक हिज टी. Now see, in this paragraph we will come to know about the vicar. The vicar had been but recently appointed, a red-faced energetic man in the early 40s, and Albert Edward still regretted his predecessor, a clergyman of the old school who preached leisurely sermons in a silvery voice and dined out a great deal with his more aristocratic parishioners. So, yahan par hum dekhenge. द विकर दैट मीन्स पहले दूसरा कोई विकर थे अभी जो विकर ये न्यूली अपॉइंटेड है हिज फेस उसका जो फिजिकल स्ट्रक्चर है यहाँ पर डिस्क्रिप्शन दिया गया है. ही वॉज रेड फेस्ड एनर्जेटिक मैन इन द अर्ली 40s दैट मीन्स उसका एज अराउंड 41-42 ऐसे होगा अर्ली 40s में था एंड एडवर्ड स्टिल रिग्रेटेड हिज प्रीडिसेसर. हम हमेशा क्या करते हैं कि हमारा जो कभी जो पहले का जो प्रिंसिपल होते तो उनको बहुत हम डिसलाइक करते बट द मोमेंट ही गोज तब क्या होता है कि हम उनको बहुत ज्यादा मिस करने लगते हैं. ठीक है तो यहाँ पर प्रेडिसेसर के मतलब क्या होता है पर्सन हु वॉज अपॉइंटेड प्रीवियसली. ओके हु वॉज अपॉइंटेड इन द सेम सर्विस प्रीवियसली. तो यहाँ पर भी आपको देखो आप देखोगे तो क्या है कि दिस प्रेडिसेसर जो है आपका वो आपका बहुत मिस कर रहा था. ठीक है एंड देन अ क्लर्जीमैन ऑफ द ओल्ड स्कूल हु प्रीच्ड लेजरली सर्मन्स इन अ सिल्वरी वॉइस उसका वॉइस भी बहुत अच्छा था एंड डाइन आउट अ ग्रेट डील विथ हिज मोर एरिस्टोक्रेटिक पैरिशनर्स. सो वो क्या करता है पैरिशनर्स दैट मीन्स इनहेबिटेंट ऑफ पैरिश. ओके पैरिशनर्स मतलब क्या होता है आपका इनहेबिटेंट्स ऑफ पैरिश. तो ही वॉज एन इनहेबिटेंट ऑफ पैरिश और उन लोगों का क्या होता है जो मतलब वे ऑफ लिविंग है वो बहुत ज्यादा लग्जरियस होता है. तो ही यूज्ड टू डाइन इन अ वेरी लग्जरियस वे इन द चर्च देन ही लाइक्ड थिंग्स इन चर्च टू बी जस्ट सो बट ही नेवर फास्ट. सो वो हमेशा क्या करता है जो पहले का जो विकर था वो हमेशा चाहता था कि एवरीथिंग शुड बी इन हिज प्लेस बट ही डिड नॉट मेक नीडलेस बसल नीडलेस साउंड वो नहीं करता था हमेशा ऐसे ही चिल्लाता नहीं रहता था. ठीक है तो दैट मीन्स ही यूज्ड टू बी अ वेरी डिसिप्लिन्ड पर्सन लेकिन वो फालतू के बातें नहीं करता था. सो नाउ दैट मीन्स दिस वर्जर ही वॉज मिसिंग हिज प्रेडिसेसर जो पहले का विकर था उसको वो मिस कर रहा था बिकॉज क्या होता है कि आपके पास जो भी अगर कोई न्यूली अपॉइंटेड होता है बी इट अ टीचर बी इट अ क्लासमेट अगर कोई आता है तो उसके साथ एडजस्ट करने में आपको थोड़ा बहुत टाइम लग जाता है. He was not like this new man who wanted to have a finger in every pie. So, ये पहले का जो पुराना विकर था, he was very good person and he did not want to interfere in everything. But Albert Edward was tolerant. St. Peter's was in a very good neighborhood
एंड द पेरिशनर्स वेर ए वेरी नाइस क्लास ऑफ पीपल. लेकिन अल्बर्ट एडवर्ड ही वॉज वेरी टॉलरेंट बिकॉज सेंट पीटर जो चर्च था इट वॉज इन अ वेरी गुड नाइबरहुड. दैट मीन्स द पीपल ऑफ दैट प्लेस वेर वेरी गुड एंड देयर बिहेवियर वॉज ऑल्सो वेरी गुड. द पेरिशनर्स एज आई टोल्ड यू कि पेरिशनर्स दिस इज अ क्लास ऑफ पीपल आपका इट इज अ क्लास ऑफ पीपल जो दे यूज टू लीव अ वेरी लग्जरियस वे एंड देन देयर बिहेवियर वॉज वेरी गुड. ओके The new vicar had come from the East End and he couldn't be expected to fall in all at once with the discreet ways of his fashionable congregation. Now you see, ये जो new vicar है, he came from the East End. Okay, that means he was not a parishioner. तो जो parishioners थे, उनका behavior बहुत अच्छा था. So this person, he came from East End and he could not be expected to fall at once with the discreet ways. Discreet का मतलब क्या होता है आपका very good behavior. Okay, good behavior जो होता है वो होता है आपका discreet का meaning. तो because he was from East End, so the verger thought that this vicar could not have a very good behavior in his fashionable congregation. Congregation मतलब क्या होता है आपका it is a क्या बोल सकते हैं assembly of persons. Okay, assembly of persons anywhere, it can be in a religious way or it can be in any other way. Okay, assembly of persons. Now you see ki yahan par jo new vicar tha, the verger was not expecting a very good behavior from him because he has come from East End. Now is paragraph mein hame completely jo vicar hai uske bare mein kuch ideas mila about the new vicar and also about the earlier vicar. Okay, तो न्यू विकर ही वॉज जस्ट न्यूली अपॉइंटेड. ही उसका जो फिजिकल स्ट्रक्चर था ही वॉज वेरी एनर्जेटिक मैन इन द अर्ली 40s एंड ही वॉज दैट मीन्स वेरी स्ट्रिक्ट एंड रूड इन हिज बिहेवियर. अल्बर्ट एडवर्ड द वर्जर ही रिग्रेटेड हिज प्रेडिसेसर दैट मीन्स द अर्लियर विकर हु वॉज अ क्लर्जी मैन ऑफ द ओल्ड स्कूल हु प्रीच्ड लेजरली सर्मन्स इन अ सिल्वरी वॉइस एंड डाइन आउट अ ग्रेट डील विथ हिज more aristocratic parishioners. He was a person of the parishioner class, so he was used to dine in a very luxurious way. He liked things in church to be just so, but he never fast. Usko hamesha kya lagta tha ki uska jo bhi cheeze hai everything should be done in a very orderly way, but he never fast. That means wo faltu ke aise hi chilla chilli nahi karta tha. That means he used to arrange the things in a very quiet way. He was not like this man who wanted to have a finger in every pie. But the new vicar, he wanted to have his finger in every pie. Har kaam mein, we can say that tang adana jo hota hai, har kaam mein usko tang adana tha. But Albert Edwards was tolerant. Saint Peter was in a very good neighborhood and the parishioners were a very nice class of people. So Albert Edwards, he was very tolerant because the church was located in a very good neighborhood among the parishioners and these parishioners, they were a very nice class of people. The new vicar had come from the East End and he could not be expected to fall in all at once with the discreet ways of his fashionable congregation. So, usne lastly conclude kiya, that means the vicar had come from East End, so he cannot have such kind of behavior, a very good behavior in a fashionable congregation. Congregation, jaise maine bola ki, it is assembly of persons, it can be assembly of persons for worship, या फिर कोई रिलीजियस पर्पस के लिए या फिर कोई अदर असेंबली ऑफ पर्संस हो सकता है. ठीक है, तो आज के लिए हम इतना ही करेंगे एंड नेक्स्ट वी विल कम टू द नेक्स्ट सीक्वेंस ऑफ द इवेंट्स जो वर्जर और विकर के बीच में कन्वर्सेशन होता है, इंटरेक्शन होता है एंड व्हाट इज द इंपैक्ट ऑफ दैट इंटरेक्शन. वी विल नो अबाउट ऑल दिस इन द नेक्स्ट क्लास. थैंक यू.